वेलकम बैक। हमारा टाइपिंग टेस्ट जो है वो जारी है। दूसरे बैच का दूसरा बच्चा जो है वो हमारे पास अभी आएगा। मैं अभी नाम अनाउंस करता हूँ। मोहम्मद एहसन रजा वल्द लियाकत अली। ये जी एहसन रजा आ जाए, एहसन रजा आ जाए बेटा। यस यस कैसे हैं जी, वालेकुम सलाम बेटा। बुक का आपकी बात है सर। अच्छा इधर मेरे पास है, ठीक है बेटा। रेडी हैं आप टाइपिंग के लिए? होम रो है आपकी भी? जी सर। वेरी गुड, शाबाश। अच्छा क्वेश्चन आपसे पूछ लूं? जी सर बिल्कुल रेडी है? जी सर। अच्छा पक्की बात है? जी सर पढ़ाया आपने बिल्कुल रेडी। मुझे आप बता दें कि कीबोर्ड पर कितने किस्म की कीज होती हैं? सर 7 टाइप्स ऑफ कीज ऑन कीबोर्ड। 7 किस्म की होती हैं सर। अच्छा डिटेल भी बता दें कौन सर सी? अल्फाबेटिक कीज, न्यूमेरिकल कीज, एरो कीज, फंक्शन कीज, पंक्चुएशन कीज, तो स्पेशल कीज, फिर साइन कीज। ये 7 किस्म की कीज होती हैं। वेरी गुड, शाबाश ऐसा, वेरी गुड यार, जबरदस्त। मुझे लगा था कि ये सारी चीजें जो है वो शायद आप भूल गए हैं। नहीं सर। ठीक है, टाइपिंग के लिए अगर आप रेडी हैं तो फिर आ जाएं इसी काउंटर पर। हाँ बिल्कुल, यहाँ पर जो है वो बेटा देखें ऐसा जो है वो लायक बच्चा है हमारा। इसकी जो है वो क्या परफॉर्मेंस आती है इस टेस्ट के अंदर। सर शुरू करूँ? जी जी बेटा शुरू करें। आने से इधर आ जाओ। बच्चों बस 2 मिनट, हमारा ना टेस्ट हो रहा है। मैं अभी आपको टाइम देता हूँ। शाबाश एहसन रजा, वेरी गुड। यस अच्छा मुझे देखने दें क्या स्पीड है ऐसा लगा, जरा बोर्ड दिखा दें मुझे। जी सर देख लें। 1 मिनट 6 सेकंड 53 वर्ड पर मिनट। वेरी गुड एहसन, ये तो हमारी जो है वो टॉप स्पीड हो गई है इस वक्त। थैंक यू सर। 53 आप मुझे जरा गलतियाँ भी बताएं आपने कितनी